बोरेक्स कफ सिर्फ एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है जो विकोलाइफ कंपनी की है। और इसका लेने का परहेज जैसे तली हुई चीज़ें नहीं खानी, आपको ठंडा पानी के साथ सेवन नहीं करना। इसका सेवन लगातार जैसे गर्म पानी के साथ एक ढक दवाई सुबह एक ढक शाम को पीनी है। चाहे बच्चा हो चाहे जेंट्स हो चाहे बड़े आदमी लेडीज़ कोई भी हो, इसको आसानी से पी सकते हैं। और ये स्वादिष्ट भी है। और इसका लगातार सेवन करने से आपकी खांसी दूर हो जाए। आपको बिना एलोपैथिक से आप खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। और इसको मंगवाने के लिए आपको vicolife.com पे जाना होगा और कंपनी पे वहाँ पे बहुत सारे आपको प्रोडक्ट मिलेंगे जो आप देख सकते हो अपने